ओडिशा को काल बैशाखी विपद आसंता 2 दिन धरी यही सबु स्थान में बदली पारे पाग सतर्क रहिबाकु पाणीपाग केन्द्रर परामर्श। संपूर्ण पाणीपाग खबरटी जानापी भिडियोटी को निहाती भाव शेष पर्यंत देखंतु। आम चैनल एपरी पाणीपाग खबर पाइबापी चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करनियंतु। आसंता 30 तारिख पर्यंत राज्यर विभिन्न स्थान में काल बैशाखी जनित वर्षा हेबो। तेबे एही समय मध्य राज्यर तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइबार संभावना रही। किछि जिले में पारद 40 डिग्री उपर मध्य रहिबो। पुणी 31 तारिख ग्रीष्म लहरी प्रभावित हेबो। तापमात्रा आहुरी 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइबो। एने भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु सूचना दिया जायछि। विशेषकर पश्चिम ओडिशार किछि राज्य में खरार प्रखरता अधिक रहिबार संभावना थिबारु अंशुघात जनित समस्या देखा जाई पारे। तेणु 31 तारिख पई आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र हिट वेव वार्निंग जारी करिछि। केन्द्रर सूचना मुताबक शनिवार अपराह्न राज्यर किछि स्थान में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा होइथिबारु संध्यारे पाग ठंडा रहिथिला। आसंता 2 दिन पर्यंत विभिन्न जिले में एमिति कालबैशाखी हेबो। तेबे मयूरभंज, बालेश्वर, भद्रक, कोरापुट, गजपति और कंधमाल आदि जिले में अपराह्न बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हेबो। एही समय पवनर बेग घंटा प्रति 30 ରୁ 40 किलोमीटर रहिबो। एणु पाणीपाग केन्द्र पक्षरु ए सबु जिला पई येलो वार्निंग जारी करा जायछि एवं सतर्क रहिबाकू परामर्श मध्य दिया जायछि। तेबे आशा करूछि एही वीडियो माध्यम संपूर्ण पाणीपाग खबरटी भल भाबे जानिबाकू पाई पारिथिबे। आम चैनल रे एही भली पाणीपाग संपर्कित अधिक खबर पाइबा पई चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करनियंतु। टेक केयर एंड गुड बाय।